खबर शामिल करते हैं गुजरांवाला से, जहां शेखुपुरा रोड की तामीर का काम तेजी से जारी। साल के आखिर तक तामीर मुकम्मल होने का इम्कान। मजबूत बुनियादों पर सड़क की तामीर से इलाका में खुशी की लहर दौड़ गई। अरसा तकरीबन 20 साल से पंजाब की इंतहाई मारूफ शाहराह गुजरांवाला शेखुपुरा रोड इंतहाई खस्ता हाली का मंजर पेश कर रही थी। 24 घंटे तक सड़क पर ट्रांसपोर्ट चलने वाली सिर्फ दिन के औकात तक महदूद होकर रह गई। इस रोड पर चलने वाली ट्रांसपोर्ट मुतबादल रोड्स पर चलने लगी। अब 9 अरब की लागत से न्याज कंपनी और हबीब कंस्ट्रक्शन कंपनी ने बड़ी तेजी से काम शुरू कर दिया है। रिपोर्ट मोहम्मद अमीन गुराया, गुजरांवाला से, डिस्ट्रिक्ट चीफ रिपोर्टर, ग्रेट न्यूज़।